Very good afternoon to all of you. Very good afternoon to all of you. Very good afternoon to all of you. Please join the session. Very good afternoon to all of you. Please join the session. Hello, guys. Hello, guys. Very good afternoon to all of you. Please join the session. Very good afternoon to all of you. Please join the session. So, we are going to start our session for today. Hello, guys. Please join the session. Very good evening to all of you. Very good afternoon to all of you. Please join the session. So we are going to start our session for today. Very good afternoon to all of you. Very good afternoon to all of you. Please join the session. Very good afternoon to all of you. Please join the session. So we are going to start our session for today. Very good afternoon to all of you. Very good afternoon to all of you. Please join the session. Very good afternoon to all of you. Please join the session. We are going to start our session for today. Very good afternoon to all of you. Please join the session. Very good afternoon to all of you. Please join the session. So we are going to start our session for today. Very good afternoon to all of you. Very good afternoon to all of you. Please join the session. So we are going to start our session for today. Very good afternoon to all of you. Very good afternoon to all of you. Please join the session. We are going to start our session for today. Very good afternoon to all of you. Very good afternoon to all of you. Please join the session. We are going to start our session for today. Today we have to finish our balancing. Today is the last session for balancing. Because till now what we have discussed? We have discussed for the balancing of the rotating masses and balancing of the reciprocating masses. So in that case, we have till now what we have discussed. We have discussed the primary force balancing. Primary force balancing. Now today in our topic, we have to discuss about the secondary balancing. Secondary balancing and balancing of the V engine. Balancing of the V engine. Balancing of the V engine. Please join the session. Very good afternoon to all of you. Please join the session. Okay, so we are going to start. My name is Ankush Vasist. I'm 5 times GATE qualified. 4 plus years of experience in the GATE and engineering services domain. Mostly I'm taking the design subject. Strength of material, machine design, theory of machine, metal cutting, machining. These are the subjects that were taken by me. My name is Ankush Vasist, that's why my promo code is Ankush V, A-N-K-U-S-H-V. If you apply this promo code for Unacademy Plus subscription, then you will get the 10% off on Unacademy. On Unacademy, any package of the Plus subscription, you will get the 10% off. So please don't forget to apply this promo code while you are going for the Unacademy Plus subscription. If you apply this promo code, so not only you will get the 10% off, but still you also get the my personal guidance, my personal mentorship. You can reach to me directly. I'll provide you the handwritten notes and whatever the things that will help in your preparation. Whatever you want from my side that will help in your preparation for your career, I'll be ready for that. Please apply this promo code and going for the Unacademy Plus subscription. You all know that the Unacademy has the two type of courses. That is, one is the Plus courses and Iconic courses. And if you go for the Iconic courses, then Plus courses already mentioned in the Iconic courses. So if you are going for the Iconic courses, then you will get many four things included, all the things that is included in the Plus courses. So please go for that. And you see here that Unacademy has a three category in the Plus courses. One is 12 month, 18 month and 24 months. So I must suggest you that if you are currently doing the BTech and you are pursuing BTech, you are in your college, and you must go for the 24 months package. So iski validity aapki 2 years ke liye hai. And if you apply this promo code, then you will get 10% off also. And if you see the price of this one, that is only 39,600 rupees. If you pay this price and compare this price with the other coaching institution, offline coaching institution, if you're going for any coaching institution for 2 years, and it will almost 3 to 4 lakh. Differences are there.
324 lakh expenses are there. But if you see here, that only 39,600 rupees you have to pay for the 2 years, and you will get the knowledge in your home on by your phone. ठीक है, आपको सिर्फ आपको फोन को लॉग इन करना है और आपको डायरेक्टली आपको सारे कोर्सेज मिलेंगे जिसमें इंडिया की टॉप मोस्ट एजुकेटेड फैकल्टी, टॉप मोस्ट एजुकेटर लाइक प्रवीण कुलकर्णी सर, आकाश त्यागर, दे आर द बिग नेम, दे आर द बिग नेम इन द मैकेनिकल इंजीनियरिंग फील्ड, दे हैव द लॉट ऑफ एक्सपीरियंसेस. सो प्लीज गो फॉर द अनअकैडमी प्लस कोर्सेज. एंड आई मस्ट सजेस्ट यू, इफ यू आर करेंटली परसुइंग योर बीटेक, इफ यू आर डूइंग योर बीटेक इन योर कॉलेज, यू आर इन योर कॉलेज, एंड यू मस्ट गो फॉर द 24-month सब्सक्रिप्शन. और दोज स्टूडेंट्स हु आर प्रिपेयरिंग for in the third year, that must go for the 18-month package. Those students who are pass out then must go for the 12-month package. If you see the price, that is very very less as compared to the other offline coachings, and you will enjoy the session with your home cooked food, with your family members. So aapko kya karna hai, kuch nahi karna hai, sirf plus courses Unacademy ke join karne hai. Theek hai, sirf itna hi karna hai. You all know that Unacademy has the also iconic courses are there. So if you go for the iconic courses, then you'll see there is a 2 category, and if you go for the 24 months, you'll save your 44% of your amount, and don't forget that to apply this promo code. This will not only a discount promo code, but it is a gateway to reach me. So you just apply, after this you apply this promo code, I'll be available to anytime. For your preparation, you can reach to me directly. I'll provide you the handwritten notes of mine, and whatever the things, if you have any query regarding the question, if you are facing any particular problem in a strategy plan, whatever the situation, I'll help you in this one. So please go for that Unacademy Plus as well as for iconic courses. These are the Unacademy YouTube channels. These all are free in different categories for GATE and engineering services. So please subscribe them and watch them as per your category, and please refer them to your friends, to your relative, to your colleague. And these all are the free YouTube channels. You have just getting the knowledge by just only the subscribe them. So just go on YouTube and subscribe them, and please enhance your knowledge and your refer to your friends and colleague and your loved ones. Very good afternoon Sahil. So now we are going to start our session balancing. So till now what we have discussed in the balancing, we have discussed the balancing of the rotating masses, in a single plane. जब आपकी बात हो रही थी, किसकी बात हो रही थी आपकी, जब वो आपके static balancing की बात कर रहे थे. फिर हमने dynamic balancing भी पढ़ा rotating के case में, जब वो different planes में होती हैं. फिर उसके बाद में हमने reciprocating balancing पढ़ी. तो रेसिप्रोकेटिंग बैलेंसिंग में हमने उस दिन आपकी सिर्फ प्राइमरी बैलेंसिंग को कवर किया था, प्राइमरी, वेरी गुड आफ्टरनून अभिषेक. सिर्फ हमने प्राइमरी बैलेंसिंग को कवर किया था. नाउ टुडे वी आर गोइंग टू कवर द सेकेंडरी बैलेंसिंग एंड द बी इंजन. मैं प्राइमरी बैलेंसिंग कवर करा चुका हूँ, सेकेंडरी बैलेंसिंग कवर कराऊंगा. उसके बाद में जो सिलेंडर होंगे डिफरेंट, जैसे 4 सिलेंडर, 2 सिलेंडर, तो मैंने आपको 2 सिलेंडर में एग्जांपल देके दिखाया हुआ था. तो 4 सिलेंडर वगैरह ये लोग आप अपने आप पढ़ेंगे, और जिसको भी प्रॉब्लम होगी 4 सिलेंडर 6 सिलेंडर में, एक बार बुक से दीजिएगा, रेफरेंस बुक से देखिएगा. और इतना पूछा नहीं जाता है एग्जाम में, इसीलिए हम उसको स्किप कर रहे हैं. फिर भी आपको कोई भी क्वेरीज हो तो आप डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं. तो अभी हम मेन फोकस करेंगे कि हाउ वी विल बैलेंस. अगर आपको मैं 2 सिलेंडर का दिखाई दे रहा हूँ तो आप फिर आसानी से उसको कर सकते हैं. किसी भी अगर 6 सिलेंडर का लगा है तो भी, एक एक्सेप्शन केस आता है वी इंजन में, यहाँ पे कंक्लूड कराऊंगा, डोंट वरी अबाउट इट. सो ओके, टिल नाउ इफ एनीवन हैव द प्रॉब्लम इन द प्रीवियस सेशन, सो जस्ट लेट मी नो. यू हैव अ 1 मिनट, सो जस्ट लेट मी नो. आफ्टर दैट वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ सेशन. टिल नाउ इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम इन द रिगार्डिंग द प्रीवियस सेशन, जस्ट लेट मी नो if you are facing any kind of problem in the previous session in the balancing, as well as in the gyroscope, flywheel, kinematics, gear train, whatever the things you have facing a problem, just let me know. Or shall we start a new topic? Shall we start a new topic?
ओके सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ न्यू टॉपिक. वी आर गोइंग टू सब बैलेंसिंग में सिर्फ फॉर्मूला ही याद रखना है ना. हाँ फॉर्मूला ही याद रखना है, पर वे ऑफ बैलेंसिंग कैसे कर रहे हैं कंसेप्ट तो पता होना चाहिए ना, कि मास को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में लगाते हैं, ये सब तो मैंने आपको दिखाया था ना, बताया भी था, इसीलिए तो मैं इतना करा रहा हूँ, वरना मैं फॉर्मूला ना लिख देता अगर सिर्फ फॉर्मूला ही होता. आपको फॉर्मूला कहाँ पे लगाना है, कैसे अप्लाई करना है, उसमें चेंजेस क्या क्या करने हैं, मॉडिफिकेशन क्या क्या करने हैं, कौन सी चीज क्या शो कर रही है, कौन सी चीज क्या शो कर रही है. सपोज करिए कि उसने एक डेरिवेशन कराया, नेक्स्ट टाइम पे आपको क्वेश्चन नहीं दिया, क्वेश्चन के फॉर्म में ही डेरिवेशन दे दिया, और नाउ ही हैज मेंशन कि आर की जगह पे उसने 2R मेंशन किया हुआ है. तो आप अगर आर लिख के चले आओगे एम आर ओमेगा स्क्वायर करके कॉस थीटा, तो ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा. तो क्या करना पड़ेगा आपको, एम इंटू टू आर ओमेगा. अगर वो हो सकता है कहे कि 2 ओमेगा से रोटेट कर रहा है, तो कितना हो जाएगा, 4 एम आर ओमेगा स्क्वायर. तो ये चीज आपको मेंशन रखनी है ना, सिर्फ फॉर्मूले से नहीं होगा, सिर्फ फॉर्मूले से नहीं होगा, किस डायरेक्शन में कह रहा है, किस एंगल पे कह रहा है, कितना बैलेंस करने के लिए कह रहा है. मैंने 2/3 का स्टैंडर्ड मेथड बताया था सी के लिए, लेकिन अब वो डिपेंड करेगा सी कितना कह रहा है, 1/2 कह रहा है, 2/3 कह रहा है, 1/3 कह रहा है, 1/5 कह रहा है, 1/4 कह रहा है, 2/4 कह रहा है, वॉट एवर ही सेड यू हैव टू गो विद दिस. ओके सो नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट. तो प्राइमरी बैलेंसिंग हमने कर लिया, और जैसा मैंने बताया कि आज हम क्या करेंगे, आज हम सेकेंडरी बैलेंसिंग करेंगे. सेकेंडरी बैलेंसिंग ऑफ रेसिप्रोकेटिंग. प्राइमरी बैलेंसिंग हमने पढ़ लिया था, नाउ वी आर गोइंग टू सेकेंडरी बैलेंसिंग. वी आर गोइंग टू स्टार्ट दी सेकेंडरी बैलेंसिंग. तो सबसे पहले आपको बता दिया गया था कि यू ऑल नो कि सेकेंडरी एक्सेलरेशन की वजह से जो फोर्स आता है वही होता है. तो यू ऑल नो द सेकेंडरी एक्सेलरेशन फोर्स कितना होता था, वो आपका सेकेंडरी एक्सेलरेशन फोर्स इज इक्वल टू कितना था आपका, एम आर ओमेगा स्क्वायर इनटू कॉस 2 थीटा डिवाइडेड बाय एन. जब आपको स्टार्टिंग में बताया गया था तो आपको प्राइमरी फोर्स बताया गया था एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा, और सेकेंडरी फोर्स बताया गया था एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस 2 थीटा बाय एन. यही बताया गया था. तो इसको अगर आप देखोगे और इसको समझो प्राइम लेट्स कंपेयर विद द प्राइमरी फोर्स. तो मैं इसको मॉडिफाई करके ऐसे लिख सकता हूं, एम आर अपॉन एन इंटू ओमेगा स्क्वायर कॉस 2 थीटा. अब इसको कंपेयर करो जरा एम आर ओमेगा स्क्वायर इंटू कॉस थीटा से. इसका मतलब क्या दिखाई दे रहा है आपको, देखो जो लेंथ है ऑफ क्रैंक है फॉर सेकेंडरी फोर्स वो कितनी होगी अब, आर अपॉन एन, और जो फ्रीक्वेंसी है दैट इज 2 times ऑफ प्राइमरी फोर्स. जी समझ में आ रही है, देखो फ्रीक्वेंसी मतलब 2 थीटा, क्योंकि थीटा इक्वल टू क्या होता है, ओमेगा टी. तो अगर 2 थीटा का मतलब ओमेगा 2 into t 2t, तो मतलब इसका मतलब 2 बार हो रहा है ये फ्रीक्वेंसी, एक ही टाइम में ये 2 बार हो रहा है, तो मतलब फ्रीक्वेंसी इसकी 2 times हो जाती है सेकेंडरी फोर्स की, एज कम्पेयर टू अगर हम देखते हैं किसके कंपैरिजन में देखते हैं, अगर किसके कंपैरिजन में देखते हैं प्राइमरी फोर्स के. और लेंथ ऑफ द क्रैंक हो जाती है आर बाई एन. ये सिर्फ हमारा अजम्पशन है, मैं ऐसे कह नहीं रहा हूँ कि ऐसा होता है, पर हमारा एक अजम्पशन हम ले सकते हैं जिसकी वजह से हमारे सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि हम प्राइमरी बैलेंसिंग ऑलरेडी कर चुके हैं. हम क्या करते हैं इसको कन्वर्ट करते हैं प्राइमरी बैलेंसिंग की फॉर्म में ही. ठीक है, इसलिए मैंने ऐसा लिखा हुआ है, क्योंकि प्राइमरी बैलेंसिंग कैसे होती है वो हमें पता है. तो मैं अगर सेकेंडरी बैलेंसिंग को उसी के टर्म्स में कर दूं शो, तो क्या हो जाएगा, हमारा काम इजी हो जाएगा. तो मैं वही कर रहा हूँ
तो मैंने बताया कि क्या आया आपका सेकेंडरी फूड जो आया। द लेंथ एन बाई आर होगा ना, एन इक्वल्स टू एल अपॉन आर। हाँ एल बाई आर होगा, नहीं एन होगा एल बाई आर, समझो। लेंथ ऑफ द कनेक्टिंग रॉड की बात नहीं कर रहा हूं मैं, लेंथ ऑफ द कनेक्टिंग रॉड की बात नहीं कर रहा हूँ, लेंथ ऑफ द क्रैंक। वहां पे प्राइमरी फोर्स के केस में लेंथ कितनी होती थी, यही तो होता था प्राइमरी फोर्स। प्राइमरी फोर्स एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा। अब मैं इससे कंपैरिजन कर रहा हूं, तो एम तो मास तो सेम ही रहा दोनों का, आर को चेंज हो गया है कि आर बाई एन हुआ नहीं है, अल्टीमेटली नहीं हुआ है। मेरा सिर्फ एक अजम्पशन है सॉल्व करने के लिए, मेरा एक अजम्पशन है सॉल्व करने के लिए। ओमेगा विल बी सेम फॉर बोथ क्योंकि दोनों एक ही स्पीड से घूमेंगे। कॉस थीटा को कॉस टू थीटा है, इसका मतलब जो सेकेंडरी फोर्स है वो क्या होगा आपका फ्रिक्वेंसी में डबल होगा एज कम्पेयर टू द प्राइमरी फोर्स। प्राइमरी फोर्स, ये चीज़ क्लियर हो रही है। अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं क्या करता हूँ, जो सेकेंडरी फोर्स है उसको ऐसे लिख लेता हूँ। ध्यान से देखो मैं क्या कर रहा हूँ, एम आर ऑन एन मेगा स्क्वायर कॉस टू थी। अब मैं इसमें क्या करता हूं ध्यान से देखो, सब लोग ध्यान से देखना मैं क्या कर रहा हूं, मैं ओमेगा को कर देता हूं टू ओमेगा, तो यहां पे फोर आ जाएगा नीचे, टू का मल्टीप्लाई कर दिया, फोर का मल्टीप्लाई कर दिया, फोर का डिवाइड कर दिया, फोर का मल्टीप्लाई कर दिया और फोर का डिवाइड कर दिया, फोर का मल्टीप्लाई कर दिया, फोर का डिवाइड कर दिया, और फोर का जो मल्टीप्लाई किया उसको मैंने स्क्वायर में लिखा है, मतलब टू का स्क्वायर भी तो लिख सकता हूँ उसको। तो ये एक पूरा टर्म हो गया टू ओमेगा स्क्वायर कॉस टू थीटा, ये एक पूरा टर्म हो गया कॉस टू थीटा। तो यहाँ पे देखो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, फिर फाइनली एम इन टू टू ओमेगा स्क्वायर इंटू आर बाई फोर एन इंटू कॉस टू थीटा। इसी सबको समझ में आ रही है। अब इसको कंपेरिजन कर लो, इसका इसको मैंने क्या किया है, इसको मैंने क्या किया है, बिकॉज क्योंकि मैं क्या करने वाला हूं, नाउ कंसीडर अ इमेजिनरी इमेजिनरी क्रैंक ऑफ एन इंजन। इमेजिनरी कर एक मैंने एक इमेजिनरी क्रैंक बनाई है, उसको कंपैरिजन मैंने ऐसे करके लिखा हुआ है, उसको कंपैरिजन मैंने करके लिखा हुआ है। जैसे कि मान के चलो पहले आपकी क्रैंक थी वो ऐसे थी, पहले देखो ये आपका लग रहा है प्राइमरी फोर्स, इसकी वैल्यू कितनी है आपकी एम आर मेगा स्क्वायर कॉस थीटा, और अब ये मान लिया मैंने सेकेंडरी फोर्स, सेकेंडरी जिसकी वैल्यू कितनी आ रही है आपकी एम इंटू आर बाई फोर एन इंटू इंटू टू ओमेगा का स्क्वायर इंटू कॉस टू थीटा। देखो मैंने यही इक्वेशन लिखी है सेम टू सेम, ये प्राइमरी फोर्स है ये सेकेंडरी फोर्स है, ये प्राइमरी फोर्स है सेकेंडरी फोर्स है। इस केस में क्रैंक ये रही, इस केस में क्रैंक ये रही, और इस पर क्या लगा था एक मास एम, मानते थे इसके यहाँ पे ये एंगल जो बनाएगी वो बनाएगी आपकी थीटा, और ये रोटेट किससे कर रही थी आपकी ओमेगा से रोटेट कर रही थी, लेट से इस पोजीशन पे है आ गई और ओमेगा से रोटेट कर, यहां तक किसी को प्रॉब्लम है। अब सेम टू सेम मैंने क्या किया है, इसी क्रैंक को टू ओमेगा से रोटेट कर दिया है। अब ये क्रैंक इस पोजीशन में शो कर रहा है, ये एम तो एम ही रहा, लेकिन अब जो थीटा है वो यहां पे फ्रीक्वेंसी कितनी है इसकी टू थीटा है, इसकी लेंथ कितनी थी इसकी आर थी, पर इसकी लेंथ कितनी है आर बाई फोर एम,
यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताओ। ये आपकी हो गई प्राइमरी क्रैंक, जो कि जनरली होती है, और ये हो गई आपकी सेकेंडरी क्रैंक, जो कि होती नहीं है, सिर्फ हमने एक इमेजिन किया हुआ है। जो डेटा गिवन है, मैं उसको प्राइमरी फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए एक मैंने इमेजिनरी क्रैंक बना ली है, एक इमेजिनरी क्रैंक बना ली है, उसके बेसिस पे मैं इस डेटा को एनालिसिस कर रहा हूँ। तो जो सेकेंडरी फोर्स है वो लगेगा आपका mr ओमेगा स्क्वायर इंटू cos θ/n, उसको मैंने 4/4 कर दिया दोनों तरफ, ऊपर नीचे, 4 का डिवाइड 4 का मल्टीप्लाई। तो इसको मैंने कन्वर्ट कर लिया इस फॉर्म में, mr into 4n m into 4 r upon 4n into 2 omega square into cos 2 theta। ये चीज सबको समझ में आ रही है। अब इसको मैं अगर कंपैरिजन करूं, तो देखो कंपैरिजन करूं, अगर मैं कंपैरिजन बिटवीन एक्चुअल एंड इमेजिनरी क्रैंक, देखो ये मान लिया मैंने एक्चुअल, ये मान लिया इमेजिनरी, और ये मान लिया मैंने इसकी डेजिग्नेशन मास ऑफ क्रैंक पिन। तो मास ऑफ क्रैंक पिन की अगर बात की जाएगी तो दोनों में सेम ही रहेगा, एम एम, ठीक है। अगर लेंथ ऑफ द क्रैंक कहा जाए, लेंथ ऑफ द क्रैंक कहा जाए तो ये तो कितनी रहेगी R, बट ये R नहीं है, ये r/4n है। अगर ऐसे ही फिर लास्ट में क्या बचेगा आपका, एंगुलर वेलोसिटी ऑफ द क्रैंक। तो ये कितनी है एंगुलर वेलोसिटी ऑफ द क्रैंक, ओमेगा, और ये कितनी है आपकी 2 ओमेगा। ये सबको क्लियर है यहां तक? इसका मतलब क्या हुआ, ये ओमेगा से 2 ओमेगा हो गया, और वो आपका क्या होता था, ओमेगा टी होता था थीटा की वैल्यू, तो वहीं से ये 2 ओमेगा टी हो गया। तो यहां का मतलब क्या कह सकते हैं हम, दस व्हेन द एक्चुअल क्रैंक हैज टर्नड थ्रू एन एंगल थीटा that is equal to omega t, the imaginary crank, sir r upon 4n क्यों हुआ, 4n ही क्यों हुआ, क्योंकि जो थीटा है उसमें थीटा की वैल्यू होती है cos 2 theta होती है। सेकेंडरी फोर्स की जो फ्रिक्वेंसी होती है वो डबल होती है, और फ्रिक्वेंसी डबल का मतलब क्या हुआ, स्पीड को डबल करना पड़ेगा, और स्पीड को डबल अगर मैं करूंगा 2 ओमेगा को, तो इस 2 ओमेगा को सेटिस्फाई करने के लिए मुझे नीचे 4 का डिवाइड करना पड़ेगा, इसीलिए वो r/4n हो गया। m को तो मैं चेंज नहीं कर सकता ना, मास ऑफ क्रैंक पिन को चेंज नहीं कर सकता, इसीलिए मैंने एक इमेजिनरी लेंथ की क्रैंक मान ली है, एक इमेजिनरी लेंथ की क्रैंक मान ली है, है नहीं, मान ली है सिर्फ इमेजिनरी, भूल गया मैं, देन दस when the actual crank has turned through an angle theta equals to theta equal to omega t, the imaginary crank has turned with an angle 2 theta, that is equals to the 2 omega t। टाइम तो सेम ही है, क्योंकि फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है, फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है, एक पर्टिकुलर टाइम में वो चीज कितनी बार हुई, दैट इज द फ्रीक्वेंसी। तो टी वुड बी सेम फॉर बोथ, और अगर फ्रीक्वेंसी उसकी डबल है तो हमको क्या करना पड़ेगी, उसकी स्पीड डबल करनी पड़ेगी। फ्रीक्वेंसी का मतलब ये है कि जैसे कि आप इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक कितने चक्कर लगा रहे हो एक पर्टिकुलर टाइम में, टी टाइम में। तो मैंने कहा कि आपको 3 चक्कर लगा रहे हो, 3 मतलब आप चल रहे हो कि जैसे मान के चलो ये 1 मीटर पर सेकंड आपकी स्पीड थी, और ये 1 मीटर का था, चलिए 3 मीटर पर सेकंड मान ली, 3 मीटर पर सेकंड मान ली, ये 1 मीटर हो गया, और 3 मीटर पर सेकंड की इसकी स्पीड है। तो मैं आपसे पूछूं कि इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है आपकी, तो आपकी फ्रीक्वेंसी होगी 3, मतलब आप
तीन बार चक्कर लगा लेंगे एक सेकंड में, तो आपकी फ्रीक्वेंसी कितनी होगी? तीन। आपकी फ्रीक्वेंसी कितनी होगी? थ्री। अब कोई आपसे कहे कि नहीं, एक दूसरा आदमी है जिसकी फ्रीक्वेंसी है सिक्स, जिसकी फ्रीक्वेंसी है सिक्स, तो इसका मतलब आप इसे तो चेंज नहीं कर सकते, ये तो पर्टिकुलर फिक्स ही है 1 मीटर और टाइम फिक्स है क्योंकि आपको एक सेकंड में ही बताना है, तो उसके लिए आपको क्या करनी पड़ेगी? उसकी स्पीड डबल करनी पड़ेगी, अब 6 मीटर पर सेकंड करना पड़ेगा। वही मैंने किया है, मेगा थीटा को तो मैं चेंज नहीं कर सकता, थीटा इज नॉट इन माई हैंड, थीटा इज नॉट इन माई हैंड, थीटा इज डिपेंडेंट ऑन ओमेगा, थीटा इज इक्वल टू होता है ओमेगा टी, तो जितनी क्रैंक स्पीड से भागेगा उतना ही थीटा वेरिएबल होगा, उतना ही थीटा वेरिएबल होगा। इज इट क्लियर टू एवरीवन? इज इट क्लियर टू एवरीवन? यहां तक किसी को कोई भी परेशानी है तो बताइए, मैंने ऐसा क्यों किया है अब तक, जो भी मैं इमेजिनरी कर रहा हूं उसको मैंने क्यों किया है ये बता दो, किसी को प्रॉब्लम है तो बता दो। प्रॉब्लम है किसी को? ठीक है, चलो अब देखो, अगर मैं बात करूं कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इंड्यूस्ड ऑन द क्रैंक, ऑन द क्रैंक, तो कितनी हो जाएगी आपकी? एम आर बाई फोर एन, चलो डायरेक्टली लिख देते हैं, एम आर इंटू टू ओमेगा का स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर एन, इतना हो जाएगा अगर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की बात की जाएगी, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की बात की जाएगी। और अगर पूछे आपसे कंपोनेंट, कंपोनेंट ऑफ दिस फोर्स अलोंग द लाइन ऑफ स्ट्रोक, तो आपको इसका कॉस कंपोनेंट लेना पड़ेगा, आपको इसका कॉस कंपोनेंट लेना पड़ेगा, मतलब एम आर इंटू टू ओमेगा स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर एन इंटू कॉस टू थीटा। ये क्लियर है सबको यहां तक? किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे बताओ, किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे बताओ। किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे बताओ यहां तक। इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम जस्ट लेट मी नो। क्लियर है सबको ये चीज? क्लियर है सबको ये चीज कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इंड्यूस ऑन द क्रैंक कितना हुआ? इतना। और अलोंग द लाइन ऑफ स्ट्रोक, क्योंकि बैलेंसिंग तो वहीं पे होगी ना, क्योंकि वही तो क्या कर रहा होगा, उसको वाइब्रेशन क्रिएट कर रहा होगा, वही क्या कर रहा होगा, वाइब्रेशन क्रिएट कर रहा होगा, वही क्या कर रहा होगा, वाइब्रेशन क्रिएट कर रहा होगा, और मुझको वाइब्रेशन क्रिएट होने नहीं देना है, मुझको वाइब्रेशन क्रिएट होने नहीं देना है, क्योंकि मैं तो बैलेंसिंग करने बैठा हुआ हूं, तो मैंने इसको इसके फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया। अब देखो ये आपको पता चल गया प्राइमरी फोर्स के फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, प्राइमरी फोर्स की फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। अब आपको पता है कि आपको ऐसे कर सकते हैं इसको, तो वहीं से हम लिख सकते हैं, नाउ दस द इफेक्ट ऑफ द सेकेंडरी फोर्स इज इक्विवेलेंट टू एन इमेजिनरी क्रैंक ऑफ लेंथ आर अपॉन फोर एन रोटेटिंग एट डबल ऑफ इट्स एंगुलर velocity means that is twice the engine। क्या कह रहा हूं मैं कि हमने एक इमेजिनरी क्रैंक बनाई है, इमेजिनरी क्रैंक बनाई है जो कि सेकेंडरी फोर्स के इक्विवेलेंट है, सेकेंडरी फोर्स के इक्विवेलेंट है। वो क्या कर रही है आपकी इमेजिनरी क्रैंक बनाई है, वो क्या कर रही है सेकेंडरी फोर्स के इक्विवेलेंट है, जिसकी लेंथ है r अपॉन फोर एन, और जो क्या कर रही है रोटेट कर रही है डबल एंगुलर वेलोसिटी से ऑफ दी जो एक्चुअल वन थी, एक्चुअल वन थी मतलब कितना कि जो इंजन स्पीड अगर ओमेगा है तो ये कितने से रन करेगी, टू ओमेगा से रन करेगी, टू ओमेगा से रन करेगी, टू ओमेगा से रन करेगी, मतलब द इमेजिनरी क्रैंक, द इमेजिनरी क्रैंक को इनसाइड्स with the actual, with the actual
at inner top dad sent. देखो जरा यहां से, यही तो थी। अगर एक्चुअल वन कितनी थी, एक्चुअल वन थी एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा बाई एन, एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा बाई एन। तो ये कितनी है आपकी एम आर टू ओमेगा स्क्वायर फोर एन। तो जब इन दोनों, ये कब करेंगे, जब इन दोनों की वैल्यू क्या हो जाए, इक्वल हो जाए। और इन दोनों की वैल्यू इक्वल कब होगी, जब थीटा क्या होगा, जब थीटा क्या होगा, जब ये पूरा टर्म्स क्या मिलके बनाए, जीरो बनाए। तो मतलब इनर टॉप डेड सेंटर पे ये सिर्फ एक्चुअल और ये क्या होगी इमेजिनरी क्रैंक दोनों को इनसाइड करेंगे, मतलब दोनों एक ही महसूस करेंगे। चाहे आप इमेजिनरी की बात कर लो, चाहे आप इनर डेड सेंटर की बात कर लो, चाहे इमेजिनरी की बात कर लो और चाहे एक्चुअल वन की बात कर लो, किसी की बात कर लो, दोनों क्या करेंगे आपको सेम एक ही पोजीशन पे मिलेगी, मतलब दोनों सेम की सेम दिखेंगी आपको, एक ही पॉइंट पे कोइंसाइड करेंगे। इट मेक्स एन एंगल डबल ऑफ द एक्चुअल वन अदर टाइम्स। मतलब सिर्फ कब मिलेंगी, सिर्फ कब मिलेंगी, ऐसे सिर्फ कब मिलेंगी, व्हेन थीटा इक्वल टू जीरो हो जाएगा, जब थीटा इक्वल टू जीरो हो जाएगा उस केस में दोनों सेम पोजीशन पे मिलेंगी, सेम पोजीशन पे मिलेंगी। अदरवाइज क्या करेंगी, अदर टाइम्स जितना भी और दूसरी पोजीशंस होंगी उन पे क्या करेंगी, ये डबल एंगल बनाएंगी ट्वाइस ऑफ द क्रैंक। क्रैंक अगर थीटा बनाएगी तो ये टू थीटा बनाएगी, क्रैंक अगर टू थीटा बनाएगी तो ये फोर थीटा बनाएगी। इसी सब समझ में आ रही है। तो ये तो बात होगी फोर्स की, फोर्स आपको पता चल गया है, फोर्स आपको पता चल गया कि फोर्स को कैसे बैलेंस करना है। आपको एक इमेजिनरी क्रैंक लगानी है जो कि 2 ओमेगा से रोटेट करे, जिसकी लेंथ r अपॉन 4n हो और मास उसका m ही रहे, तो आपको बैलेंस कर लोगे आप सेकेंडरी फोर्स। पर ये तो सेकेंडरी फोर्स बैलेंस हुआ है, ये तो सेकेंडरी फोर्स बैलेंस हुआ है। फिर एक सेकेंडरी कपल आ रहा होगा इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, चूंकि तो हॉरिजॉन्टल हो गया, इसका एक वर्टिकल कंपोनेंट मिल रहा होगा और वर्टिकल कंपोनेंट मिलकर क्या बनाएगा, एक कपल बनाएगा। तो द सेकेंडरी कपल अबाउट अ रेफरेंस प्लेन इज गिवन बाय द मल्टीप्लिकेशन ऑफ द सेकेंडरी फोर्स with the distance L of the plane from the reference plane। ये चीज सबको समझ में आ रही है, ये चीज सबको समझ में आ रही है कि हमने क्या किया, एक इमेजिनरी क्रैंक ले ली है, हमने एक इमेजिनरी क्रैंक ले ली है और उस इमेजिनरी क्रैंक को क्या किया है, सेकेंडरी क्रैंक में कन्वर्ट कर दिया है। हमने एक इमेजिनरी क्रैंक ले ली है और उस इमेजिनरी क्रैंक को सेकेंडरी क्रैंक में कन्वर्ट कर दिया है, और उस सेकेंडरी इमेजिनरी क्रैंक को सेकेंडरी इमेजिनरी क्रैंक में कन्वर्ट कर दिया है, जिसकी लेंथ हो गई है r अपॉन 4n, जिसकी लेंथ हो गई r अपॉन 4n, और जो किससे रोटेट कर रही है, डबल एंगुलर स्पीड से रोटेट कर रही है, डबल एंगुलर रोटेट से स्पीड कर रही है। अब ये केवल एक ही पॉइंट पे कोइंसाइड करेंगी, टॉप इनर डेड सेंटर पे, व्हेन थीटा इज इक्वल टू 0, व्हेन थीटा इज इक्वल टू 0 द सेकेंडरी कपल जो होगा। फिर अब ये तो फोर्स की बात हो गई, सर मेरा एक सिलेबस में लिंक काइनेमेटिक चेन मैकेनिज्म दिए गए हैं, तो इन अ सिंपल मैकेनिज्म चैप्टर पूरा पढ़ूंगा, बट मैकेनिज्म के टॉपिक बुक में बहुत ही ज़्यादा दिए गए। तन्मय स्वाइन, यू जस्ट गो डायरेक्टली विद माय वीडियो, दैट इज मोर देन सफिशिएंट फॉर गेट एज वेल एज फॉर द इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन। विल गो विद माय वीडियो, दैट इज मोर देन सफिशिएंट फॉर द गेट एज वेल एज द इंजीनियरिंग सर्विसेज एंड ऑल काइंड ऑफ पीएससीज। आपको उसके बियॉन्ड कुछ भी नहीं करना है, आपको उसके बियॉन्ड कुछ भी नहीं करना है। मैंने जितनी भी मैकेनिज्म्स हैं, जितनी भी एग्जाम में कवर हो सकती है, जिनके बेसिस पे क्वेश्चन बन सकते हैं, वो सारा का सारा मैंने कंप्लीट कराया हुआ है, तो यू जस्ट गो डायरेक्टली विद माई वीडियो फॉर थ्योरी ऑफ मशीन मैकेनिज्म। अगर आप प्रीवियस ईयर के कोई भी क्वेश्चन देख लीजिएगा तो आपको सारे के सारे उससे बन जाएंगे और उससे बाहर से कुछ भी नहीं आएगा। बुक्स में बहुत कुछ मेंशन होता है क्योंकि बुक थोड़ी मोटी बनानी होती है, लेकिन और थोड़ा बुक का मतलब ये होता है कि आप जितना भी पढ़ रहे हो उसको डिटेलिंग में जाके ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें। पर फॉर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन वी हैव टू क्लियर द एग्जामिनेशन, तो वी हैव टू जस्ट गो बाय द क्रीम।
बाय द क्रीम। हमें क्या करना है, हमें सिर्फ क्रीम को पकड़ना है, हम सारा कुछ नहीं करेंगे, सारा कुछ नहीं करेंगे, हम वो करेंगे जो सिर्फ, क्योंकि देखो आपको एग्जाम प्रिपरेशन का मतलब होता है कि 6 मंथ में 4 ईयर का सिलेबस कवर करना है, 4 ईयर का सिलेबस कवर करना है। तो हम यहाँ पे सारा कुछ नहीं कर सकते हैं, सारा कुछ नहीं कर सकते, तो हम क्या करते हैं, जिसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है एग्जाम की, जिसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है एग्जामिनेशन में, तो हम वो चीज़ें कवर करते हैं, हम वो चीज़ें कवर करते हैं। अगर आपको रिसर्च में जाना है देन कवर करिए सारा कुछ, क्योंकि आपको अगर अपनी इंडिविजुअल चॉइस है तो सारा कुछ कवर करिए, बट इफ़ यू आर ओनली फॉर द एग्जामिनेशन देन जस्ट फोकस ऑन दैट व्हाट टीचर है टू टेल यू कि क्या कह रहा है वो, क्या करा रहा है, क्योंकि बिकॉज दे हैड द मोर एक्सपीरियंसेस इन द पर्टिकुलर सेक्टर। तो आप क्या करो, आप सिर्फ वही करो जितना एग्जामिनेशन फोकस है अगर आपको करना है, और बाई द चॉइस इफ यू आर गोइंग फॉर द रिसर्च एंड यू वॉन्ट टू फॉर योर इंडिविजुअल चॉइस देन आप कंप्लीटली पूरा पढ़िए, उसमें कोई रोक नहीं है, पढ़ना सबसे अच्छी चीज़ है, बुरी चीज़ नहीं है। तो आप अगर डिटेलिंग में पढ़ना चाहते हो तो आप बुक से पढ़िए, कोई इशू नहीं है, बट इफ़ यू आर कंस्ट्रेंड रेस्ट्रिक्टेड टू द एग्जामिनेशन देन व्हाट आई हैव टीच यू दैट इज मोर देन सफिशियंट एज पर द एग्जामिनेशन, दैट इज मोर देन सफिशियंट एज पर द एग्जामिनेशन। ओके सो सी व्हाट आई एम टेलिंग टू यू, तो नाउ अब ये तो मैंने बता दिया, तो प्राइमरी सेकेंडरी फोर्स तो आपको बैलेंस हो गया सेम टू सेम प्राइमरी फोर्स की तरीके से। जैसे देखो प्राइमरी फोर्स में मैंने बता दिया था कि क्रैंक लगाएंगे अपोजिट साइड में, जिसका मास इतना होगा, रेडियस इतनी होगी, वो ओमेगा से इतनी रोटेट करेगी, और मैंने बता दिया था कि उसको एक प्राइमरी फोर्स देगी, एक सेकेंडरी फोर्स देगी। अब आप एक आपको वर्टिकल कंपोनेंट देगी, एक आपको हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट देगी। जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो पूरे की पूरा उसको बैलेंस कर सकता था, लेकिन बैलेंस करने नहीं दिया जाता है, क्योंकि फिर वो वर्टिकल में उतना ही दे देगा, और वर्टिकल में अगर ज़्यादा बढ़ जाएगा तो वो हैमर ब्लो की कंडीशन बन जाएगी, तो हम उसको नहीं करने देते हैं। तो हम क्या करते हैं, हम सेकेंडरी फोर्स को पिक्चर में लेके हम क्या करते हैं, उसमें उसको पार्शियली बैलेंस करते हैं, पार्शियली बैलेंस करते हैं। वो मैंने प्राइमरी का सिखा दिया था, अब मैंने सेम टू सेम सेकेंडरी फोर्स है वो आपको दिखाया है कि जब सेकेंडरी फोर्स भी आपको परेशान करे तो आपको भी वो बैलेंस करना पड़ेगा, आपको भी वो बैलेंस करना पड़ेगा, आपको भी वो बैलेंस करना पड़ेगा। अगर हाई स्पीड होगी तो सेकेंडरी फोर्स भी आएगा, और सेकेंडरी फोर्स को आपको बैलेंस करना पड़ेगा। तो जब आप सेकेंडरी फोर्स को बैलेंस करेंगे तो कैसे करेंगे, वो मैंने बताया कि उसको प्राइमरी फोर्स में कन्वर्ट कर लीजिए, उसको आप प्राइमरी फोर्स में कन्वर्ट कर लीजिए। और जैसे ही आप उसको प्राइमरी फोर्स में कन्वर्ट कर लेंगे, आपको पता है कि प्राइमरी फोर्स को आप कैसे बैलेंस करते हैं, द सेम द वे द सेम यू डिड द बैलेंस द प्राइमरी फोर्स। तो क्या करना है, वैसे ही आपको सेकेंडरी फोर्स को भी बैलेंस कर लेना है, वैसे ही आपको क्या कर लेना है, सेकेंडरी फोर्स को भी बैलेंस कर लेना है। फिर अब सेकेंडरी फोर्स तो आपने बैलेंस कर लिया, पर इसका एक कपल भी बन रहा होगा, कपल भी बन रहा होगा, और वो कपल कितना बन रहा होगा, उस फोर्स का मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए रेफरेंस प्लेन से, जिस रेफरेंस प्लेन के कंसीडर में आप कर रहे हैं बैलेंसिंग, आप जिस रेफरेंस प्लेन के कंसीडर कर रहे हैं बैलेंसिंग, उससे वहां तक की जहां पे वो फोर्स अप्लाई हो रहा है वहां तक की जो लेंथ है उसका मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, तो वो आपको क्या देगा, कपल। और आपको वहां पे कपल बैलेंस करना भी सिखाया था, वहां पे आपको कपल बैलेंस करना भी सिखाया था। तो अगर मैं बात करूं, ये है मेरी सेकेंडरी बैलेंसिंग का कॉन्सेप्ट, ये है मेरी सेकेंडरी बैलेंसिंग का कॉन्सेप्ट। अगर मैं आपसे बात करूं कि कोई कहे आपसे कि कंप्लीट बैलेंसिंग करा दीजिए, कंप्लीट बैलेंसिंग ऑफ रेसिप्रोकेटिंग मास अगर आपसे कोई कहे कंप्लीट बैलेंसिंग ऑफ रेसिप्रोकेटिंग मास, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, प्राइमरी फोर्स जो है आपका वो कंप्लीटली बैलेंस होना चाहिए, प्राइमरी फोर्स जो है आपका वो कंप्लीटली बैलेंस होना चाहिए। प्राइमरी कपल है वो आपका कंप्लीटली बैलेंस होना चाहिए, सेकेंडरी फोर्स है जो आपका वो भी आपका कंप्लीटली बैलेंस होना चाहिए। और नाउ यू फेस द सेकेंडरी कपल, तो ये भी आपका कंप्लीटली बैलेंस होना चाहिए। प्राइमरी फोर्स, प्राइमरी कपल, सेकेंडरी फोर्स एंड सेकेंडरी कपल, दीज ऑल आर फोर should be balanced for a completely balancing of a reciprocating mass। But आपको पता है कि इसके लिए भी क्या करना पड़ेगा, close polygon बने इसका, अगर vector वाला बना हो तो close polygon बने,
इसके लिए भी सेम, इसके लिए भी सेम, इसके लिए भी। बट आप सब जानते हो कि जब हम बैलेंसिंग कर रहे थे तो जो हमने प्राइमरी बैलेंस किया था प्राइमरी फोर्स को, तब भी हम उसे कम्प्लीटली नहीं कर पाए थे एलिमिनेट, तब भी हम उसे कम्प्लीटली एलिमिनेट नहीं कर पाए थे, क्योंकि अगर हम उसे कम्प्लीटली एलिमिनेट कर रहे थे तो वहाँ पे एक हैमर ब्लो की कंडीशन भी आ रही थी, एक कपल भी जनरेट हो रहा था, हम उसको भी कम्प्लीटली बैलेंस नहीं कर पाए थे, इसीलिए हमने उसको पार्शियली बैलेंस किया था, पार्शियली बैलेंस किया था, ठीक है। लेकिन अगर सेकेंडरी की बात की जाए, सेकेंडरी की बात की जाए, तो सेकेंडरी में कपल में भी आपको बता चुके हैं कि जब प्राइमरी को नहीं कर पाए कम्प्लीटली तो सेकेंडरी को कैसे करोगे, तो उसके केस में क्या होता है, ये कम्प्लीटली बैलेंसिंग के लिए कंडीशंस ये वाली हैं, बट ये पॉसिबल नहीं है। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, यूजुअली इट इज नॉट पॉसिबल, इट इज नॉट पॉसिबल टू सेटिस्फाई अबव ऑल फोर कंडीशंस फॉर अ मल्टी सिलेंडर इंजन मीन्स क्या हुआ इसका, इसका मतलब क्या हुआ, देयरफोर सम अनबैलेंस्ड फोर्सेस और एंड कपल आर ऑलवेज एग्जिस्ट इन रेसिप्रोकेटिंग मासेस। कभी भी कोई भी एग्जाम में आपसे पूछ ले कि क्या कंप्लीटली बैलेंस कर सकते हैं, तो नहीं कर सकते हैं। कभी भी आपसे कोई पूछ ले कि कंप्लीटली बैलेंस कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसके लिए ये चारों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। और क्या ये चारों कंडीशन सेटिस्फाई हो सकती हैं एक साथ, नहीं हो सकती। क्या ये चारों कंडीशन एक साथ सेटिस्फाई हो सकती हैं, नहीं हो सकती। क्या ये चारों कंडीशन एक साथ सेटिस्फाई हो सकती हैं, नहीं हो सकती। मतलब प्राइमरी फोर्स की बात करी जाएगी तो क्या आ जाएगा आपका, समेशन ऑफ एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा और साइन थीटा आएंगे, दोनों आएंगे, प्राइमरी फोर्स का आएगा तो यही आएगा, समेशन ऑफ एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा शुड बी जीरो होना चाहिए। और या फिर इसके लिए बात करेंगे तो कपल की बात करें अगर, तो समेशन ऑफ एम आर ओमेगा स्क्वायर एल इंटू कॉस थीटा, ये सेटिस्फाई होना चाहिए। क्या ये हो जाएगा, दोनों हो सकते हैं, नहीं हो पाते हैं। क्या हो जाएगा उस कंडीशन में, ये भी फेलियर हो जाता है, नॉट पॉसिबल। और अगर सेकेंडरी फोर्स की बात की जाए, तो मतलब क्या रहेगा उसके लिए, रहेगा कि समेशन ऑफ एम आर इंटू टू ओमेगा का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर एन इंटू कॉस टू थीटा, ये वाला जीरो होना चाहिए, ये भी पॉसिबल नहीं हो पाता है। और सेकेंडरी कपल की बात की जाए अगर, तो समेशन ऑफ एम आर इंटू टू ओमेगा का स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर एन इंटू एल इंटू कॉस टू थीटा, ये जीरो होना चाहिए और ये भी पॉसिबल नहीं है। क्या होता है, कभी भी कंप्लीटली बैलेंसिंग ऑफ रेसिप्रोकेटिंग इंजन इज नॉट पॉसिबल, कंप्लीटली बैलेंसिंग ऑफ अ रेसिप्रोकेटिंग इंजन इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि उसके लिए चारों कंडीशन। तो कभी भी आपसे पूछ ले कि कौन कौन सी कंडीशन होनी चाहिए, तो वो आपकी कंडीशन ये हैं। क्यों नहीं हो पाता है, क्योंकि यही वाली कंडीशन फुलफिल नहीं होती हैं, साइमल्टेनियसली दीज ऑल कंडीशन आर नॉट एबल टू बैलेंस्ड, ये सेटिस्फाई नहीं हो सकती है, उसकी वजह से ये नहीं हो सकता है, क्योंकि ये चारों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, ये चारों कंडीशन सेटिस्फाइड। यहाँ तक क्लियर है सबको, हमने सेकेंडरी बैलेंसिंग के बारे में क्या जाना है, यहाँ तक क्लियर है सबको, किसी को भी कोई भी डाउट है तो बताओ, यहाँ तक किसी को भी कोई डाउट है तो बताओ। क्लियर है सबको। अब ये सिंगल सिलेंडर है, मल्टी सिलेंडर है, मल्टी सिलेंडर में कुछ नहीं होगा, जो कॉस थीटा है दूसरा सिलेंडर जिस पे लगा होगा उसमें लगा होगा, पिस्टन सिलेंडर फायरिंग इसी टॉपिक पर है ना, इसी टॉपिक पर है, पर वो आपको आईसी इंजन में पढ़ना पड़ेगा, इसी टॉपिक पर है पर वो सिलेबस में आईसी इंजन के में मेंशन है, दैट इज मेंशन इन द आईसी इंजन सिलेबस, फायरिंग ऑर्डर इज मेंशन इन द आईसी इंजन सिलेबस,
वो दो तरीके के लिए होता है, एक तो कंटिन्यूअस एनर्जी सप्लाई के लिए होता है, दूसरा बैलेंसिंग के लिए होता है। कंप्लीटली एनर्जी सप्लाई के लिए होता है और बैलेंसिंग के लिए होता है, दो चीजों के लिए होता है। तो देखिए ये चीज यहां तक क्लियर हुई सबको। तो अब हमने प्राइमरी बैलेंसिंग भी कर लिया है रेसिप्रोकेटिंग का, और सेकेंडरी भी कर लिया है। रोटेटिंग को हमने डिफरेंट प्लेन में भी पढ़ लिया है, सिंगल प्लेन में भी पढ़ लिया है। अब हमारा लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का, दैट इज बैलेंसिंग ऑफ वी इंजन। ये हमारे सिलेबस में मेंशन है, बैलेंसिंग ऑफ वी इंजन। हम क्या करते हैं, एक वी इंजन बना लेते हैं, लेट्स से ये एक्स एक्सिस हो गई, लेट्स से दिस इज द जेड एक्सिस, ठीक है। अब इसमें क्या करो, इंजन बना लो, इंजन बना लो। क्या करो, ये मैंने बना दी इसकी क्रैंक, और क्रैंक से दो इंजन लगे हुए हैं, इंजन तो ये आपकी पिस्टन लगी हुई है, थोड़ा सा कर्वी हो गया है। एक पिस्टन इसमें लगा दो और एक पिस्टन यहां पे लगा दो, इस स्लाइडर से रोटेट कर रहे हैं, एक यहां पे लगा दो, ये आपका वी इंजन है, ये आपकी क्रैंक हो गई ओ, लेट्स से दिस पॉइंट इज ए, और ये पॉइंट मान लेते हैं बी वन और बी टू। दिस वन इज द एक्स एक्सिस, दिस वन इज द जेड एक्सिस, और ये क्रैंक है वो आपकी एक्स एक्सिस से थीटा एंगल बना रही है, लेफ्ट वी विल। अब देखो यहां पे मैं क्या करूंगा, इस सेंटर से देखूंगा कि ये पिस्टन कितना एंगल बना रही है, इस सेंटर से इसके लिए भी देखूंगा। और वी इंजन है तो दोनों सेम होंगी, मतलब मैंने मान लिया इसको भी अल्फा मान लिया और इसको भी अल्फा मान लिया। इज इट क्लियर टू एवरीवन? यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताओ, जो मैंने यहां तक अभी भी माना है तो किसी को प्रॉब्लम बताओ, किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो बताओ। लेट क्रैंक इज इक्वल टू ओ ए, और जो आपकी ओ ए हो गया, और अगर टू कनेक्टिंग रॉड की बात कर लूं मैं, टू कनेक्टिंग रॉड है वो हो जाएंगी आपकी ओ बी वन हो जाएगी आपकी एक, और दूसरी हो जाएगी ओ बी टू, ये मान ली मैंने, और ये वी सिलेंडर मैकेनिज्म है, और थीटा लेट थीटा इज द एंगल मेड बाई क्रैंक, मेड बाई क्रैंक विद एक्स एक्सिस कह दो या रेफरेंस प्लेन कह दो। यहां तक किसी को कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी समस्या है तो मुझे बता दो। इफ देर इज एनी प्रॉब्लम टू एनी वन जस्ट लेट मी नो, किसी कोई भी समस्या है तो मुझे बता दो यहां तक, किसी की कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे बता दो यहां तक। क्लियर है सबको यहां तक ये वाली सारी चीजें? क्लियर है। अब इसको देखो सॉल्व करते हैं। सबसे पहले बी वन है जो इसके अलोंग में लाइन ऑफ स्ट्रोक जो है इसकी, बी की लाइन ऑफ स्ट्रोक तो यही वाली है। इसके अलोंग में क्या कर लेता हूं मैं, प्राइमरी फोर्स निकाल लेता हूं। तो लेट्स से प्राइमरी फोर्स अलोंग, प्राइमरी फोर्स फॉर वन अलोंग लाइन ऑफ स्ट्रोक क्या होगा, लाइन ऑफ स्ट्रोक वो बी वन हो जाएगा। इसके अलोंग में निकाल लो इसको, तो कितना होगा एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस, देखो जरा कितना एंगल बनेगा। इसके अबाउट निकाल लो आप, ये लाइन ऑफ एक्शन है ओ बी वन, कनेक्टिंग रॉड जो है इसकी, उसके अबाउट निकाल रहे हो तो कितना होगा, ये थीटा है ये माइनस अल्फा है, इसके बीच में क्या कितना एंगल, अल्फा थीटा माइनस अल्फा हो जाएगा, कितना हो जाएगा थीटा माइनस अल्फा हो जाएगा, कॉस थीटा माइनस अल्फा। ये अलोंग दी लाइन ऑफ स्ट्रोक ओ बी वन है,
और अगर कोई आपसे पूछे कि प्राइमरी फोर्स फॉर वन अलोंग दी एक्स एक्सिस, तो वो कितना हो जाएगा आपका एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा माइनस अल्फा। देखो इस लाइन के अलोंग आ रहा था ये, मतलब देखो आप यहां से ये वाली जो लाइन है इस लाइन के अलोंग आ रहा था, ये वाली जो लाइन है इस लाइन के अलोंग आ रहा था, ये वाली जो लाइन है इस लाइन के अलोंग आ रहा था, तो ये यहां से कितना एंगल बना रही है अल्फा। तो इस लाइन के अलोंग में अगर इसको लेना चाहूं तो क्या कौन सा कंपोनेंट लेना पड़ेगा मुझे इसका, कॉस कंपोनेंट लेना पड़ेगा। कौन सा कंपोनेंट लेना पड़ेगा मुझे इसका, कॉस कंपोनेंट लेना पड़ेगा। तो क्या ले लिया मैंने इसका, कॉस कंपोनेंट ले लिया, कितना एंगल बना रहा था अल्फा, कॉस अल्फा। ठीक है, यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम है, कॉस का आएगा बिल्कुल अभिषेक, वेरी गुड। अब देखो अगर मैं प्राइमरी फोर्स सेकंड के लिए निकालूं तो मैं इतना दिमाग थोड़ी लगाऊंगा, मैं सीधे सीधे वैल्यू पुट करूंगा प्राइमरी फोर्स फॉर टू अलोंग दी लाइन ऑफ स्ट्रोक ओ बी टू, उसके लिए लगाओ तो क्या होगा एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस। देखो जरा एंगल, इसका एंगल कितना आएगा यहां इसके लाइन के अबाउट में, इस लाइन के अबाउट में, क्रैंक के अबाउट में, तो थीटा प्लस अल्फा, कॉस थीटा प्लस अल्फा। और इसका कौन सा कंपोनेंट हो, ये तो कौन सा है अलोंग द लाइन ओ बी टू है। और अगर प्राइमरी फोर्स में निकालूं आपका अलोंग द एक्स एक्सिस, इसका भी क्या है कौन सा कंपोनेंट होगा, देखो इस लाइन के अबाउट निकल रहा है, इस लाइन के अबाउट निकल रहा है, तो इसका कंपोनेंट, इसका भी कॉस कंपोनेंट, कौन सा एंगल बनाएगा अल्फा। वैल्यू पुट कर दो यहाँ पे एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा प्लस अल्फा इंटू कॉस अल्फा। ये प्राइमरी फोर्स लग रहे होंगे दोनों पे, प्राइमरी फोर्स लग रहे होंगे दोनों पे। यहां तक किसी की कोई भी समस्या है? अब बैलेंसिंग करना है तो मुझे टोटल फोर्स निकालना पड़ेगा, तो टोटल प्राइमरी फोर्स किस एक्सिस के अबाउट निकालूंगा, एक्स एक्सिस के, रेफरेंस एक्सिस के, टोटल प्राइमरी फोर्स अलोंग एक्स एक्सिस के अबाउट निकालूंगा। क्या करूं मैं, वैल्यूज को सारी को ऐड कर दूंगा इन दोनों को, क्योंकि दोनों एक ही डायरेक्शन में है, तो क्या होगा डायरेक्टली समीशन हो जाएगा एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा माइनस अल्फा इंटू कॉस अल्फा प्लस एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा प्लस अल्फा इंटू कॉस अल्फा। एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस अल्फा कॉमन ले लो, एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस अल्फा कॉमन ले लिया, तो बचा आपके पास कॉस थीटा कितना बचेगा, एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस अल्फा कॉमन ले लिया तो आपके पास बचेगा कॉस थीटा माइनस अल्फा प्लस कॉस थीटा प्लस अल्फा। और ये किसकी, ये एक फॉर्मूला है, कौन सा फॉर्मूला है, कॉस ए माइनस बी का और कॉस ए प्लस बी का, तो इनको फॉर्मूले को खोल दो। देखो एम आर ओमेगा स्क्वायर इंटू कॉस अल्फा, और कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होता है, कॉस ए कॉस बी माइनस साइन ए साइन बी, तो कॉस प्लस होता है सॉरी कॉस थीटा इंटू कॉस अल्फा प्लस साइन थीटा इंटू साइन अल्फा प्लस कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है, अपोजिट होता है, कॉस थीटा इंटू कॉस अल्फा माइनस साइन थीटा इंटू साइन अल्फा। इससे ये कैंसिल हो जाएगा, बचा कितना आपके पास, इतना ही बचा। इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको आप लिख सकते हो ये दोनों कितने हो जाएंगे, टू कॉस थीटा इंटू कॉस अल्फा, यहां से लिख सकते हो आप टू एम आर ओमेगा स्क्वायर इंटू कॉस थीटा इंटू, देखो कॉस थीटा तो ये आ गया, और कॉस अल्फा इंटू कॉस अल्फा कितना हो गया कॉस स्क्वायर अल्फा, ये आ जाएगा टोटल फोर्स आपका। यहां तक किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे बताओ, किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे बताओ, देयर इज एनी प्रॉब्लम टू एनी वन जस्ट लेट मी नो। क्लियर है, ये एक्स एक्सिस के अलोंग आया, अब मैं जेड एक्सिस के लिए निकाल लेता हूं क्योंकि दोनों पे ही आ रहा होगा ना बैलेंसिंग के लिए, तो
टोटल प्राइमरी फोर्स अलोंग जेड एक्सिस। तो बाकी सब तो सब ठीक ही रहेगा, एक चेंज होगा, बताओ क्या चेंज होगा, कौन सा कंपोनेंट लेना पड़ेगा अब मुझको कॉस की जगह, कॉस का कंपोनेंट कौन सा कंपोनेंट लेना पड़ेगा मुझे अब कॉस की जगह, जरा बताएं कौन सा कंपोनेंट लेना पड़ेगा मुझे अब कॉस की जगह, कॉस का कंपोनेंट कौन सी जगह, कॉस की जगह कौन सा साइन का कंपोनेंट लेना पड़ेगा, तो सिमिलरली करके लिख लो, सिमिलरली कितना आएगा एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा माइनस अल्फा इनटू साइन अल्फा और प्लस में एम, अभी प्लस नहीं आएगा, देखो ये देखो इसका जेड कंपोनेंट ऊपर की तरफ जाएगा इस वाले का इसका और इसका नीचे की तरफ आएगा क्योंकि इसका एक्स तो दोनों की सेम डायरेक्शन में थे, बस जेड कंपोनेंट क्या है अपोजिट डायरेक्शन में होंगे, जेड कंपोनेंट क्या है अपोजिट डायरेक्शन में होंगे, सबको समझ में आ रहा है ये चीज यहां तक, जेड कंपोनेंट जो होगा आपका वो अपोजिट डायरेक्शन में होगा, कितना होगा एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा प्लस अल्फा इनटू साइन, सॉल्व करो इसको सेम टू सेम वहीं पे जो कंपोनेंट कॉमन लेना है वो कॉमन ले लो, एम आर ओमेगा स्क्वायर साइन अल्फा को मैंने कॉमन ले लिया तो आपके पास कितना बचा कॉस थीटा माइनस अल्फा माइनस कॉस थीटा प्लस अल्फा, इसको सॉल्व करो आगे कितना आ गया आपके पास एम आर ओमेगा स्क्वायर साइन अल्फा आपके पास आ चुका है, कॉस थीटा माइनस अल्फा को खोल दो, कॉस थीटा इंटू कॉस अल्फा माइनस की जगह प्लस साइन थीटा इंटू साइन अल्फा और माइनस कॉमन ले लो, इसको भी खोल दो, क्या है आपका कॉस थीटा इंटू कॉस अल्फा और ये माइनस होता था साइन थीटा इंटू साइन एम आर ओमेगा स्क्वायर साइन अल्फा कॉस थीटा इंटू कॉस अल्फा प्लस साइन थीटा इंटू साइन अल्फा, अब माइनस का इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा अंदर तो क्या आ जाएगा कॉस थीटा इंटू कॉस अल्फा प्लस साइन थीटा इंटू साइन अल्फा और ये कॉस कंपोनेंट यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, वहाँ पे कौन सा कंपोनेंट कैंसिल हुआ था साइन कंपोनेंट, यहाँ पे कौन सा कंपोनेंट कैंसिल हो गया कॉस कंपोनेंट, कितना आएगा एम आर ओमेगा स्क्वायर इंटू साइन थीटा इंटू साइन अल्फा का साइन स्क्वायर अल्फा और ये टू आ जाएगा क्योंकि टू साइन थीटा अल्फा बचेगा यहाँ तक मुझे किसी को बता दो, किसी को कोई भी आपत्ति हो किसी को कोई भी विपत्ति हो तो आप मुझे प्लीज बता दीजिए, किसी को कोई भी प्रॉब्लम है किसी को कोई भी परेशानी है तो आप मुझे बता दीजिए, बता दीजिए किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे बता दीजिए, क्लियर है सबको ये चीज, ये सबको क्लियर हो गई यहाँ तक, अब देखो एक आपका x एक्सिस में आ रहा है दूसरा आपका z एक्सिस में आ रहा है तो आपको क्या निकालना पड़ेगा उन दोनों का, रिजल्टेंट फोर्स क्या निकालना पड़ेगा आपको उन दोनों का रिजल्टेंट फोर्स कैसे निकलेगा आपका अंडर रूट में ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर से, क्योंकि होता तो ए स्क्वायर प्लस बी या फिर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी कॉस थीटा होता है और कॉस 90 है, कॉस 90 कितना हो जाता है जीरो हो जाता है क्योंकि एक एक्स एक्सिस में एक जेड एक्सिस में, तो डायरेक्टली ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर आ जाएगा तो दोनों वैल्यूज को पुट कर दो, तो ए स्क्वायर की वैल्यू है आपकी 2m r ओमेगा स्क्वायर इंटू कॉस थीटा इंटू कॉस स्क्वायर अल्फा का होल स्क्वायर प्लस सेम टू सेम 2m r ओमेगा स्क्वायर साइन थीटा इंटू साइन स्क्वायर अल्फा का, ये चीज़ दोनों क्लियर हो रही है, ये चीज़ दोनों क्लियर हो रही है और कोई पूछ ले आपसे, अब इसको भी अगर थोड़ा और सॉल्व करना है तो और सॉल्व कर लो इसको, देखो ये स्क्वायर में है 2m r ओमेगा स्क्वायर ये बाहर आ जाएगा क्योंकि ये कॉमन नहीं है ये कॉमन है दोनों में तो ये बाहर ले लो, आपको दोनों का स्क्वायर है तो पूरा बाहर आ जाएगा 2m r ओमेगा स्क्वायर तो बाहर आ गया, अब अंडर रूट में क्या बचा वो देख लो आप फटाफट,
कॉस स्क्वायर अल्फा इंटू कॉस थीटा का होल स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर अल्फा इंटू साइन थीटा का होल, ये आएगा। और कभी कोई पूछ ले आपसे कि एंगल बता दो, पोजीशन बता दो, इसकी पोजीशन बता दो, तो लेट से इट विल मेक एन एंगल थीटा विद एक्स एक्सिस। वैल्यू कितनी हो जाएगी उसकी, अगर ऐसे निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, टेन बीटा इज इक्वल टू जेड वाला टर्म आ जाएगा और नीचे वाला आ जाएगा, कितना आ जाएगा आपका वो देख लो, टू एम आर ओमेगा स्क्वायर इंटू साइन स्क्वायर अल्फा इंटू साइन थीटा डिवाइडेड बाई टू एम आर ओमेगा स्क्वायर इंटू कॉस स्क्वायर अल्फा इंटू कॉस थीटा। 2mr ओमेगा स्क्वायर से 2mr ओमेगा स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो यहाँ से tan बीटा की जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी आपकी साइन स्क्वायर अल्फा इंटू साइन थीटा डिवाइडेड बाई कॉस स्क्वायर अल्फा इंटू कॉस थीटा। दिस इज द एंगल ऑफ द रिजल्टेंट फोर्स एंड दिस इज द मैग्नीट्यूड। This will be the magnitude. यहां तक किसी में भी कोई भी प्रॉब्लम है, किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे बता दीजिए, किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे बता दीजिए। If there is any problem to anyone, just let me know. किसी की कोई भी समस्या है तो आप मुझे बता दीजिए, किसी की कोई भी समस्या है तो आप मुझे बता दीजिए। आपका भी आ गया, वेरी गुड। किसी की कोई भी समस्या है तो आप मुझे बता दीजिए यहाँ तक। देर इज एनी प्रॉब्लम टू एनी वन जस्ट लेट मी नो। हो गया, अब देखो कभी कभी क्या होता है, केस पूछ लेता है, केस पूछ लेता है, तो हम उस केस को यहीं सॉल्व कर ले रहे हैं, जिसको कि अभी कभी एग्जाम में आ जाए तो आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, आपको डायरेक्टली आंसर पता होना चाहिए। और केस फर्स्ट क्या होता है, इफ अल्फा टू अल्फा इज इक्वल टू 90 डिग्री, मतलब जो वी इंजन के जो सिलेंडर लगे हुए हैं वो आपके एक दूसरे के परपेंडिकुलर लगे हुए हैं, 90 डिग्री पे लगे हुए हैं, और अक्सर ऐसा ही होता है, तो रिजल्टेंट फोर्स इसके केस में कितना हो जाएगा वो देखो, रिजल्टेंट फोर्स इसके केस में कितना हो जाएगा, तो देखो 2mr ओमेगा स्क्वायर था, अंडर रूट में कितना था, कॉस स्क्वायर अल्फा इंटू कॉस थीटा का होल स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर अल्फा इंटू साइन थीटा का होल स्क्वायर। अब देखो 2 अल्फा की 90 वैल्यू हो गई, मतलब अल्फा इज इक्वल टू 45 डिग्री हो गया, क्योंकि दोनों सिमिलर में होंगे, तो यहां से वैल्यू पुट करो इसकी जरा, 2mr ओमेगा स्क्वायर अंडर रूट में। अब देखो यहां से कॉस स्क्वायर अल्फा है तो कॉस 45 की वैल्यू कितनी होती है, 1 अपॉन अंडर रूट 2, तो कॉस थीटा अपॉन में अंडर रूट 2 का स्क्वायर हो गया, ये अंडर रूट 2 का स्क्वायर हो गया आपका 2 का स्क्वायर। कॉस देखो कॉस स्क्वायर अल्फा था, कॉस स्क्वायर अल्फा मतलब कॉस 45 की वैल्यू का स्क्वायर, मतलब कॉस 1 अपॉन कॉस 45 का स्क्वायर मतलब 1 अपॉन अंडर रूट 2 का होल स्क्वायर, और 1 अपॉन अंडर रूट 2 का होल स्क्वायर का मतलब 1 अपॉन 2 का स्क्वायर प्लस में क्या होगा आपका साइन स्क्वायर थीटा डिवाइडेड बाई साइन थीटा करो यहाँ पे सीधे, साइन थीटा डिवाइडेड बाई 2 का स्क्वायर, क्योंकि साइन स्क्वायर अल्फा 45 डिग्री होता है तो उसका वैल्यू 1 अपॉन अंडर रूट 2 होती है, ये 2 का स्क्वायर हो रहा है, तो 2 क्या है बाहर ले लो, तो कितना हो गया 2mr ओमेगा स्क्वायर डिवाइडेड बाई 2, अंडर रूट में कितना बचेगा सिर्फ आपका कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा, और 2 से 2 कैंसिल हो गया,
बचा आपका एम आर ओमेगा स्क्वायर, और इसकी वैल्यू कितनी हो गई, वन, अंडर रूट में वन की वैल्यू कितनी होगी, वन। जो टोटल रिजल्टेंट फोर्स आएगा वो सिर्फ इतना आएगा, रिजल्टेंट फोर्स कितना आएगा, इतना आएगा। बच्चे यही नहीं निकाल पाते, बच्चे यही नहीं निकाल पाते हैं, इतना सिंपल है, किसी को याद करने की भी जरूरत नहीं है, डायरेक्टली वैल्यू आ रही है, डायरेक्टली वैल्यू आ रही है। और अगर कोई पूछ ले आपसे कि एंगल बता दो, पूछ ले पोजीशन भी बता दो इसकी, तो टेन बीटा इज इक्वल टू आपका आया था साइन स्क्वायर अल्फा इंटू साइन थीटा डिवाइडेड बाई कॉस स्क्वायर अल्फा इंटू कॉस थीटा। अब देखो साइन स्क्वायर अल्फा कॉस स्क्वायर अल्फा, तो टेन बीटा इज इक्वल टू की वैल्यू वन अपॉइंट टू इंटू साइन थीटा, इसकी वैल्यू भी वन अपॉइंट टू इंटू कॉस थीटा, इससे ये कैंसिल हो गया पूरा टर्म। तो आपके पास में क्या आ गया, टेन बीटा इज इक्वल टू टेन थीटा, मतलब बीटा इज इक्वल टू थीटा। ये समझ में आ रहा है सबको, ये सबको समझ में आ रहा है, इसी सबको समझ में आ रही है। अब देखो इसका क्या मतलब हुआ, ये देखो जरा, इफ अब देखो यहां से पहले से दे रखा है बीटा इक्वल टू थीटा, मतलब द फोर्स एक्ट अलोंग द क्रैंक है, जो फोर्स है आपका वो कहां लग रहा है, अलोंग द क्रैंक लग रहा है। और आपको पता है जब भी कंडीशन ऐसी आ जाएगी कि अलोंग द क्रैंक लग रहा है, तो आपको सॉल्व करने के लिए क्या करना है, कुछ नहीं करना है। तो फॉर बैलेंसिंग इंट्रोड्यूस अ मास अपोजिट टू द क्रैंक बताओ यहां तक किसी कोई प्रॉब्लम है, डायमेट्रिकली अपोजिट, ठीक है, डायमेट्रिकली लो लिख दे रहा हूं मैं, इंट्रोड्यूस अ मास डायमेट्रिकली अपोजिट, तो डायमेट्रिकली अपोजिट कैसे हो जाएगी, मतलब लेट्स से कि जो बैलेंसिंग कर रहे हैं वो एम आर हो गई और रेडियस आर आर पे लगा लिया, और ये एम आर दोनों का जो दिया है ये हो गया डायरेक्ट। यहां तक किसी को कोई भी समस्या है, किसी का कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप मुझे बता दीजिए। किसी की कोई भी प्रॉब्लम है, किसी की कोई भी क्वेरी है, तो आप मुझे यहां तक बता दीजिए। देयर इज एनी प्रॉब्लम टू एनीवन, जस्ट लेट मी नो वंस। क्लियर है? और कोई आपसे पूछ ले कि फॉर आ गिवन वैल्यू ऑफ अल्फा द रिजल्टेंट फोर्स इज मैक्सिमम व्हेन, पूछेगा कि अल्फा की कोई वैल्यू गिवन है तो रिजल्टेंट फोर्स कब मैक्सिमम होगा, रिजल्टेंट फोर्स कब मैक्सिमम होगा। तो देखो जरा, रिजल्टेंट फोर्स की वैल्यू जो आ रही थी आपकी कितनी आ रही थी, ये आ रही थी रिजल्टेंट फोर्स की वैल्यू। तो टू कॉन्स्टेंट है, एम कॉन्स्टेंट है, आर कॉन्स्टेंट है, ओमेगा कॉन्स्टेंट है, इसमें तो कुछ कर ही नहीं सकते छेड़खानी, अल्फा की वैल्यू भी उसने कॉन्स्टेंट ही दे रखी है, तो सिर्फ आपके पास में यही बचा। तो मतलब ये वैल्यू कब मैक्सिमम होगी, ये वाली वैल्यू कब मैक्सिमम होगी, व्हेन कॉस स्क्वायर अल्फा इंटू कॉस थीटा का होल स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर अल्फा इंटू साइन थीटा का होल स्क्वायर इज मैक्सिमम हो जाए। अल्फा तो कॉन्स्टेंट ही दे रखा है उसने, इसका मतलब थीटा की वैल्यू चेंज होनी चाहिए, तो मतलब डी बाई डी थीटा ऑफ कॉस स्क्वायर अल्फा इंटू कॉस थीटा का होल स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर अल्फा इंटू साइन थीटा, जब ये जीरो हो जाए तब इसकी वैल्यू हो जाएगी
इसकी वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगी, और इसकी वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगी इसका मतलब रिजल्टेंट की वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगी। तो थीटा की किस वैल्यू के लिए ये जीरो होना चाहिए, तो इसको सॉल्व करोगे, इसको सॉल्व करोगे, तो इसको जरा सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, देखो कॉस स्क्वायर अल्फा है, कॉस स्क्वायर अल्फा है और उसका होल स्क्वायर है, तो कितना हो जाएगा आपका कॉस फोर अल्फा हो जाएगा, कॉस फोर अल्फा हो जाएगा। कॉस फोर अल्फा को जब आप करोगे तो इसको जब करोगे डिफ्रेंशिएट करोगे तो आएगा आपके पास कॉस फोर अल्फा इंटू टू कॉस थीटा इंटू साइन थीटा, कॉस थीटा का पहले पावर का हुआ कॉस स्क्वायर थीटा का टू कॉस थीटा, फिर साइन थीटा हो गया, प्लस साइन स्क्वायर अल्फा कॉन्स्टेंट ही रहेगा इंटू टू साइन थीटा टू कॉस थीटा, साइन थीटा का डिफरेंशिएट कॉस थीटा जीरो, ये आ रहा है यहाँ तक। और टू साइन थीटा कॉस थीटा है, दोनों को अगर अपोजिट साइड में कर दोगे तो कट हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे, या फिर कॉमन लेके भेज दोगे तो उधर चला जाएगा, सॉरी ये साइन फोर अल्फा हो जाएगा। ये आ रहा है यहाँ तक, किसी को कोई प्रॉब्लम है यहाँ तक, किसी सबको समझ में आ रही है? इसको क्या मैं लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ माइनस का कॉस पावर फोर अल्फा इंटू टू साइन थीटा कॉस थीटा, क्या लिख सकता हूँ साइन टू थीटा, प्लस इसको क्या लिख सकता हूँ मैं साइन फोर अल्फा इंटू, इसको भी लिख सकता हूँ साइन टू थीटा इज इक्वल टू जीरो, और इसको फिर मैं कुल मिला के क्या लिख सकता हूँ साइन टू थीटा इंटू साइन की पावर फोर अल्फा माइनस कॉस की पावर फोर अल्फा इज इक्वल टू जीरो। अब देखो इसकी वैल्यू जीरो करने के लिए या तो इसकी वैल्यू जीरो हो या फिर इसकी वैल्यू जीरो हो, और अल्फा की वैल्यू तो गिवन है, उसने कहा कि फॉर अ गिवन अल्फा, मतलब अल्फा की कोई वैल्यू गिवन है, मतलब अल्फा फॉर अ गिवन अल्फा, अल्फा इज नॉट जीरो, एंड इफ अल्फा इज नॉट जीरो देयरफॉर क्या होगा, देन थीटा शुड बी जीरो, देन थीटा शुड बी जीरो, तभी तो ये जीरो होगा। तो रिजल्टेंट की वैल्यू मैक्सिमम कब आएगी, रिजल्टेंट की वैल्यू मैक्सिमम कब आएगी, जब थीटा की वैल्यू जीरो हो, थीटा की वैल्यू जीरो हो, रिजल्टेंट की वैल्यू मैक्सिमम कब आएगी, जब थीटा की वैल्यू मैक्सिमम हो, थीटा की वैल्यू जीरो हो। ये सबको क्लियर हो रही है, ये चीज सबको क्लियर हो रही है, या यहां पर भी किसी को डाउट है तो बताओ फटाफट। किसी को कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज बताइए। क्लियर है? तो ये बात हो गई पूरी प्राइमरी फोर्स की, जिसमें केस जो बनता है वो भी मैंने सॉल्व करके दिखा दिया है, जिसमें जो केस भी बनता है वो भी मैंने सॉल्व करके दिखा दिया है। अब अगर कोई आपसे पूछे कि सेकेंडरी फोर्स बताइए, कोई आपसे पूछे सेकेंडरी फोर्स बताइए, तो सेकेंडरी फोर्स आपको पता है कितना होता था आपका, एम आर ओमेगा स्क्वायर इंटू कॉस टू थीटा बाई एन, यही होता था, यही तो पढ़ा है आपने, यही तो पढ़ा है आपने। तो देखो यहां पे निकाल लो सेकेंडरी फोर्स, सेकेंडरी फोर्स अलोंग लाइन ऑफ एक्शन ओ बी वन के अलोंग निकाल लो, तो कितना आएगा एम आर ओमेगा स्क्वायर बाई एन इंटू कॉस टू, और थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थीटा माइनस अल्फा हो जाएगा। सेम पे सेकेंडरी फोर्स अलोंग दी एक्स एक्सिस निकाल लो, तो कितना हो जाएगा, कॉस कंपोनेंट आ जाएगा एम आर ओमेगा स्क्वायर। अब मैं थोड़ा जल्दी जल्दी चल रहा हूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए किसी को भी, कॉस टू थीटा माइनस अल्फा इंटू कॉस अल्फा। फिर सेकेंडरी फोर्स फॉर टू निकाल लो, सेकेंडरी फोर्स फॉर वन का था ये, सेकेंडरी फोर्स फॉर टू पिस्टन वाली दूसरी के लिए निकाल लो, अलोंग दी लाइन निकाल लो पहले, अलोंग द लाइन ऑफ एक्शन क्या है उसकी लाइन ऑफ एक्शन ओ बी टू, और उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी एम आर ओमेगा स्क्वायर बाई एन इंटू कॉस टू, और यहाँ पे थीटा प्लस अल्फा हो जाएगा, और इसको क्या करो, इसका आप एक्स एक्सिस के अलोंग निकाल लो, और एक्स एक्सिस के अलोंग निकाल लोगे तो कितना हो जाएगा एम आर ओमेगा स्क्वायर बाई एन n
नहीं नहीं मुझे कोई इशू नहीं है गौरव, कॉस टू थीटा प्लस अल्फा इंटू, इसका भी कॉस कंपोनेंट ले लो, कॉस अल्फा। ये आपको पता चल गया कि सेकेंडरी फोर्सेस जो हैं अलोंग द लाइन और अलोंग द एक्स एक्सिस दोनों मैंने निकाल लिए। अब कोई आपसे पूछे कि टोटल सेकेंडरी फोर्स बता दो अलोंग द एक्स एक्सिस, टोटल सेकेंडरी फोर्स, देखो सबको पुराना रिमेंबर हो जाना चाहिए अपना, अलोंग द एक्स एक्सिस निकाल लो, कितना आ जाएगा आपको, इन दोनों को ऐड कर दो, एम आर ओमेगा स्क्वायर वाई एन इंटू कॉस टू, सॉरी इंटू कॉस टू थीटा माइनस अल्फा इंटू कॉस अल्फा प्लस एम आर ओमेगा स्क्वायर अपॉन एन इंटू कॉस टू थीटा प्लस अल्फा इंटू कॉस अल्फा। और क्या करो, यहाँ से जो कॉमन है वो कॉमन ले लो, एम आर ओमेगा स्क्वायर बाई एन इंटू कॉस अल्फा आपका कॉमन आ जाएगा, आपके पास क्या बचेगा, आपके पास कॉस टू थीटा माइनस अल्फा प्लस कॉस टू थीटा प्लस अल्फा, ये आ जाएगा सबके पास, किसी को कोई प्रॉब्लम है, जैसे पहले किया था वैसे इसको दोबारा से कर दो, आगे से फॉर्मूले को ओपन कर दो, एम आर ओमेगा स्क्वायर बाई एन इंटू कॉस अल्फा, तो आपको पता है कॉस टू थीटा माइनस टू अल्फा हो जाएगा, उसको ही खोल दो, कॉस कॉस ए माइनस बी से, तो कॉस टू थीटा इंटू कॉस टू अल्फा प्लस साइन टू थीटा इंटू साइन टू अल्फा प्लस कॉस टू थीटा इंटू कॉस टू अल्फा माइनस साइन टू थीटा इंटू साइन टू अल्फा, साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा आपके पास में, कॉस टू टू अल्फा और कॉस टू थीटा कॉस टू टू अल्फा, तो इसकी वैल्यू को अगर आप पुट करोगे तो क्या आएगा आपके पास में, टू एम आर ओमेगा स्क्वायर बाई एन इंटू कॉस अल्फा इंटू कॉस टू अल्फा इंटू कॉस टू थीटा, ये आ जाएगा आपके पास। अब सिमिलरली क्या करके कर लो, सेकेंडरी फोर्स निकाल लो, दोबारा से थोड़ी लिखते रहेंगे पूरे दिन, इसी के लिए थोड़ी बैठे हुए हैं, जब सॉल्व कर लिया एक बार तो फिर दोबारा कर लो इसी को, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहाँ पे ही करना है, अगर मेंस की बात है तब भी आप डायरेक्टली लिख सकते हो, सिमिलरली फॉर जेड एक्सिस, जेड एक्सिस की वैल्यू निकालेंगे तो कितनी निकलेगी आपके पास, टू एम आर ओमेगा स्क्वायर डिवाइडेड बाई एन इंटू साइन अल्फा इंटू साइन टू थीटा इंटू साइन टू अल्फा, ये वैल्यू आपकी पता चल जाएगी। अब कोई भी आपसे पूछ ले कि रिजल्टेंट बता दो, रिजल्टेंट आपको पता है दोनों डायरेक्शन में कौन सी 90 डिग्री के एंगल पे हैं, तो दोनों को सॉल्व कर दो, क्या आ जाएगा, दोनों को 90 डिग्री पे स्क्वायर में हो जाएंगे, तो वहाँ से सॉल्व करके जैसे वहाँ से लेके आए थे वैसे यहाँ पे कर दो, कौन एन अंडर रूट में, ये तो बाहर ही आ जाएगा पूरा टर्म, क्या बचेगा आपके पास, कॉस अल्फा इंटू कॉस टू अल्फा इंटू कॉस टू थीटा इसका होल स्क्वायर प्लस साइन अल्फा इंटू साइन टू अल्फा इंटू साइन टू थीटा का होल स्क्वायर, ये आ रहा है आपके पास, ये आ रहा है आपके पास। अब कोई एंगल पूछ ले इसका तो एंगल बता दो फटाफट, टेन बीटा डैश, अगर पोजीशन कोई आपसे पूछ ले तो पोजीशन बता दो, साइन वाले टर्म ऊपर आ गए सारे क्योंकि जेड एक्सिस वाले हैं, तो साइन अल्फा इंटू साइन टू अल्फा इंटू साइन टू थीटा डिवाइडेड बाई कॉस अल्फा इंटू कॉस टू अल्फा इंटू कॉस टू थीटा, ये आपका रिजल्टेंट पता चल गया और ये आपका एंगल पता चल गया। किसी को कोई भी प्रॉब्लम है यहाँ तक तो बता दो, इफ देर इज एनी प्रॉब्लम टू एनी वन जस्ट लेट मी नो, किसी की कोई भी समस्या है तो प्लीज मुझे बता दीजिए, किसी की कोई भी समस्या है तो प्लीज मुझे बता दीजिए आप, देर इज एनी प्रॉब्लम टू एनी वन जस्ट लेट मी नो,
बताइए, किसी की कोई भी समस्या है तो प्लीज आप मुझे बता दीजिए। हाँ क्लियर है। अब जैसे वहां पे केस बना था वैसे यहाँ पे केस, इफ टू अल्फा इज इक्वल टू 90 डिग्री, मतलब अल्फा इज इक्वल टू 45 डिग्री, वैल्यू पुट करो, रिजल्टेंट वाले में पुट करो, रिजल्टेंट वाले में पुट करो, कितना आ रहा है 2mr ओमेगा स्क्वायर बाई एन अंडर रूट में। अब देखो मैं सिर्फ एक ही वैल्यू पुट करूंगा, कॉस 2 अल्फा की वैल्यू मतलब हो गया कॉस 90, और कॉस 90 कितना होता है, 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 जीरो, तो मतलब ये वाला टर्म पूरा ही जीरो हो गया। प्लस साइन अल्फा की वैल्यू कितनी हो गई 45 डिग्री की, 1/√2, और साइन 2 अल्फा साइन 90, साइन 90 की वैल्यू 1, तो कितना बचा आपके पास में सिर्फ साइन 2 थीटा, कितना बचेगा आपके पास साइन 2 थीटा अपॉन अंडर रूट 2 का होल स्क्वायर, यही बचेगा, यही बचेगा, यही बचेगा। अब इसका अंडर रूट 2 का होल स्क्वायर है मतलब ये 2 हो गया, मतलब बाहर आ गया अंडर रूट 2 हो गया, तो इसको एक स्टेप और आगे बढ़ो, 2mr ओमेगा स्क्वायर अपॉन n इनटू, इसको बाहर ले लो अंडर रूट 2 को बाहर ले लो, तो स्क्वायर में तो अंडर रूट 2 ही बाहर आएगा, 1/√2, अंडर रूट में कितना बचा आपका साइन 2 थीटा का होल स्क्वायर, और इसको ही बाहर ही ले लेते हैं, ठीक है इसको भी बाहर ही ले लेते हैं क्योंकि स्क्वायर तो खत्म हो गया, स्क्वायर तो खत्म हो गया, कितना बचेगा आपके पास सिर्फ साइन 2 थीटा इतना ही बचेगा, और अंडर रूट 2 से ये टाइम अंडर रूट 2 टाइम्स कट जाएगा, रिजल्टेंट की जो टोटल वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी आपकी अंडर रूट 2 एम आर ओमेगा स्क्वायर बाई एन इनटू साइन 2 थीटा, दिस इज द वैल्यू ऑफ द रिजल्टेंट व्हेन अल्फा इज इक्वल टू द 45 डिग्री, और 2 अल्फा इज इक्वल टू 90 डिग्री, व्हेन वी इंजन जो है वो वी जो है वो 90 का एंगल बन रहा हो, वी जो है 90 का एंगल बन रहा हो, ये तो रिजल्टेंट की बात हो गई। अब बात करें कोई एंगल की, तो एंगल कितना होता था टेन बीटा डैश इज इक्वल टू साइन अल्फा साइन 2 अल्फा साइन 2 थीटा डिवाइडेड बाई कॉस अल्फा इंटू कॉस 2 अल्फा इंटू कॉस 2 थीटा। अब देखो अगर कॉस 2 अल्फा कॉस 90 की वैल्यू पुट करूंगा मतलब जीरो, जीरो जीरो का किसी भी चीज में डिवाइड करते हैं तो कितना इन्फिनिटी, मतलब यहां से आ जाएगी टेन बीटा डैश इज इक्वल टू इन्फिनिटी, और टेन बीटा डैश मतलब टेन बीटा डैश इज इक्वल टू टेन 90 डिग्री, अल्फा 90 डिग्री टेन इन्फिनिटी की होती है, तो बीटा डैश इज इक्वल टू यहां से कितना आ जाएगा आपका 90 डिग्री, ये कितना आ गया आपके पास 90 डिग्री, ये कितना आ गया आपके पास 90 डिग्री, और इसका मतलब क्या हुआ, दिस मीन्स that the force acts along z axis and is a harmonic force and a special method are needed बैलेंस, और ये हमारे सिलेबस में नहीं है स्पेशल मेथड, हमारे में सिर्फ यही है, पर आपसे कभी कोई पूछ ले कि बताइए इसको बैलेंस करिए तो आप कर नहीं सकते हैं इसको ऐसे डायरेक्टली, आपसे डायरेक्टली पूछ सकता है कि क्या हम इसको डायरेक्टली प्राइमरी फोर्स की तरीके से जैसे बैलेंस कर सकते हैं वैसे कर सकते हैं, इसके केस में, इसके केस में सेकेंडरी फोर्स के केस में तो नहीं कर सकते हैं, सेकेंडरी फोर्स को वैसे बैलेंस नहीं कर सकते हैं, सेकेंडरी फोर्स को वैसे बैलेंस नहीं कर सकते हैं। इज इट क्लियर टू एवरीवन, किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज बताइए यहाँ तक, देयर इज एनी प्रॉब्लम टू एनीवन जस्ट लेट मी नो, किसी की कोई भी समस्या कोई भी आपत्ति कोई भी विपत्ति किसी की कोई भी प्रॉब्लम है यहाँ तक तो प्लीज मुझे बताइए, देयर इज एनी प्रॉब्लम टू एनीवन जस्ट लेट मी नो, किसी की कोई भी समस्या है कोई भी आपत्ति है कोई भी विपत्ति है किसी की कोई भी प्रॉब्लम है आप प्लीज बताइए मुझे, क्लियर है सबको।
तो हमने क्या क्या कवर किया है बैलेंसिंग में, क्या क्या कवर किया हमने बैलेंसिंग में, हमने रोटेटिंग मासेस की बैलेंसिंग कवर की हुई है, हमने रेसिप्रोकेटिंग मासेस की बैलेंसिंग कवर की हुई है, रोटेटिंग में आपकी डिफरेंट प्लेन में भी की है, सिंगल प्लेन में भी की है, रेसिप्रोकेटिंग में हमने आपकी कौन कौन सी की हुई है, प्राइमरी भी की हुई है और सेकेंडरी भी की हुई है, और हमने बी इंजन बैलेंसिंग भी। इसी के साथ हमारा बैलेंसिंग जो है वो कंप्लीट होता है, इसी के साथ हमारा बैलेंसिंग जो है वो कंप्लीट होता है। अब हमारे पास में सिर्फ दो चैप्टर बचे हुए हैं, दो चैप्टर बचे हुए हैं, एक बचा हुआ है काइनेमेटिक एंड डायनेमिक एनालिसिस, डायनेमिक एनालिसिस ऑफ अ मैकेनिज्म, काइनेमेटिक एंड डायनेमिक एनालिसिस ऑफ मैकेनिज्म, और दूसरा बचा है हमारे पास कैम एंड फॉलोअर, कैम एंड फॉलोअर। और इसके बाद हम एक सेशन और करेंगे जिसमें कंप्लीट रिवीजन रखेंगे, जो हम लंबा सेशन लेंगे, कंप्लीट रिवीजन करेंगे जिसमें हम थ्योरी ऑफ मशीन का, उसके लिए मैं आपको टाइम भी दूंगा, दो चार दिन का टाइम दूंगा, जिसमें आपके जितने भी शुरू से लेकर एंड तक की जो क्वेरीज होंगी वो आप डायरेक्टली पूछ सकते हैं। आई थिंक एम एन फॉलो थ्री सिक्स डेज, और अगर सिक्स क्लासेज और चाहिए होंगी, मैक्सिमम सिक्स क्लासेज और चाहिए होंगी, 5 to 6 classes. तो आज है 10, मतलब आप मान के चलिए कि 20 तक हमारा रिवीजन तक कंप्लीट हो जाएगा, 20 तक आस्क मी सेशन तक कंप्लीट कर दूंगा, जिसमें जिसकी प्रॉब्लम्स होंगी अब तक की जो सिलेबस में आई हैं, अब तक की जो हमारे सेशंस हुए हैं उनमें भी जो क्वेरीज होंगी, जहाँ पे भी आपको प्रॉब्लम आई है, जहाँ पे भी आपने फेस किया है, जो भी आपको आगे प्रॉब्लम है, या जो भी किसी को कोई भी अपनी गाइडेंस चाहिए, या आपको प्रॉब्लम आ रही है, या आपको कोई भी स्ट्रेटेजी चाहिए, या कुछ भी चाहिए होगा, वो वहाँ पे हम डिस्कस कर लेंगे लास्ट सेशन में। तो मतलब पूरा ही हम इसको कंप्लीट कर लेंगे ऑलमोस्ट। एक काम करते हैं, रिवीजन सेशन वी विल असाइन ऑन 20, ठीक है, उससे पहले मैं इसे कंप्लीट कर लूँगा, और 20 तक आपकी जितने भी क्वेरीज हैं आप वो सॉल्व कर लीजिए, जितनी भी क्वेरीज हैं वो आप आइडेंटिफाई कर लीजिए और मुझे बता दीजिएगा, 20 को हम रिवीजन सेशन लेंगे, उसमें मैं क्लियर कर दूंगा, और जिसकी नहीं हो पाएंगी आप डायरेक्टली मुझसे पूछ लीजिएगा, 20 जून को हम खत्म कर देंगे, 20 जून को हम खत्म कर देंगे। नाउ इज इट क्लियर टू एवरीवन? स्टिल इफ यू हैव डाउट जस्ट लेट मी नो, किसी की कोई भी समस्या है तो प्लीज बताइए। किसी की कोई भी प्रॉब्लम है तो बताइए। न्यूमेरिकल सेशन तो हम स्पेशल क्लासेस में लेंगे ना, वो मोस्ट प्रोबेबली मैं परसों से चालू कर दूंगा। साथ इसके न्यूमेरिकल सेशन हम परसों से चालू कर देंगे स्पेशल क्लासेस में, मींस ऑफ 12th of June onwards हम क्या कर देंगे, सेशन अपने स्टार्ट कर देंगे। किसी की कोई क्वेरी है तो बताइए तब तक। 12 जून ऑनवर्ड से हम स्टार्ट कर देंगे और पूरे ही कंप्लीट कर लेंगे। आई थिंक हमने फ्लाईव्हील तक के किए हैं, हमको जायरोस्कोप कवर करना है, और उसके बाद में ये काइनेमेटिक्स जो वेलोसिटी और एक्सेलरेशन डायग्राम है उनके कवर करने हैं, और इसके बाद में फिर ये हमारा चैप्टर है उसके कवर करने हैं। किसी को कोई डाउट है? इज देयर एनी डाउट टू एनीवन? किसी की कोई भी समस्या है तो प्लीज बताइए। किसी को पूछना है कुछ? इज देयर एनी प्रॉब्लम टू एनीवन? किसी को कोई प्रॉब्लम है? Is there any problem to anyone? चलिए ठीक है फिर। This is my Telegram group, so please join this Telegram group for any kind of update, any kind of query that you have, you will ask me directly here. So thank you very much.